ये बंदा दुनिया में बहुत ही ज्यादा फेमस है क्योंकि ये ऐसी ऐसी पेंटिंग रोड पर बना देता है जिसे देखकर लोग हैरान हो जाते हैं। उन्हें यकीन नहीं होता है कि ऐसा भी हो सकता है क्या। लेकिन ये बंदा अपने काम में इतना परफेक्ट है कि हर एक पेंटिंग को अपनी पूरी कलाकारी के साथ बनाता है, जिसमें उसे लोगों को हैरान करने में बहुत ही ज्यादा मजा आता है। उसे ऐसा करने के भी पैसे मिलते हैं, लेकिन इसे आज ऐसा करने के लिए पैसे नहीं मिले क्योंकि अपनी लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।